क्या आप जानते हैं मखाने बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होते हैं, इसमें बहुत सारी मात्रा में कैल्शियम होता है और वेट लूज़ करने में ये बहुत हेल्पफुल है। तो आप अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो थोड़ा सा घी ऑयल ले लीजिए, उसमें मखानों को भून लीजिए, नमक और काली मिर्च डाल लीजिए। अगर अपने लिए वेट लूज़ करने के लिए बना रहे हैं तो इसको बिना ऑयल के लिए भी बना सकते हैं। तो बस जब ये भून जाए इनको ट्रांसफ़र कर लीजिए। उसके बाद डालिए इसमें कुछ चुटर पुटर, यानी कि थोड़ा सा मैंने सेब डाल दिया था, थोड़े से चुकंदर डाल दिए थे, प्याज डाली, टमाटर डाली, काफ़ी सारा इसमें डाला है मैंने, हरा धनिया, नमक और चाट मसाला डाल दिया है। आप नींबू ज़रूर डाल लेना क्योंकि मेरी यहाँ हरे धनिया की चटनी में नींबू पड़ा हुआ है तो मैंने नहीं डाला है। साथ ही में डालिए इमली की खट्टी मीठी चटनी और यहाँ पर इसको मिक्स कर दिया है। तो हमारी ये मखाना भेल हो चुकी है रेडी। अगर मुंह में देखकर आ रहा है पानी तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और फटाफट से इस चाट को बनाकर बच्चों के साथ एंजॉय करें।